आपने ये देखा होगा कि जब कोई व्यक्ति को आपके सामने उबासी आती है तो उसे देख आपको भी उबासी आने लगती है। लेकिन क्या कभी आपने इसके पीछे की वजह जानने की कोशिश की है? क्या आपने कभी सोचा है कि किसी को उबासी लेते देख आप भी वैसा क्यों करने लगते हैं? की गई एक रिसर्च में इस सवाल का जवाब दिया गया है। रिसर्च के दौरान करीब 300 लोगों पर एक टेस्ट किया गया। तब देखा गया कि 50% लोग एक दूसरे को देखने के बाद उबासी ले रहे थे। इसी के आधार पर कहा गया कि उबासी संक्रमण फैलाती है।